हेलो गाइस, आज हम खेलने वाले हैं हायाबुसा लेके। आगे जा रहे हैं। आगे जा रहा है प्लेयर। बहुत अच्छे से खेल रहा है वो अभी। पता नहीं ये रेड धुआं निकल रहा है अभी। बेस्ट लोकेशन दिख रहा है यहाँ से। वो आगे जा रहा है। वो स्टंट करने के लिए गया था, वो नीचे गिर गया अभी। फिर से उठ गया। आगे जा रहा है और अब स्टंट करेगा यहाँ से। वो बेस्ट स्टंट भाई, बेस्ट स्टंट किया इसने। अब देखो बहुत अच्छा कर रहा है वो अभी। स्पीड में जा रही है कार, बहुत स्पीड में जा रहे हैं अभी। बसों की स्पीड में जाने वाली है और कम हो गई। वो क्या कर रहा है अभी? वो भाई निकल गया गैप में से। वो भाई ये क्या कर रहा है? ये क्या कर रहा है भाई? वो गया। यहाँ से स्टंट करेगा वो अभी। बेस्ट स्टंट भाई, बेस्ट स्टंट। वो क्या किया भाई? सामने आगे वाला टायर ऊंचा कर दिया था वो उसने। यहाँ से स्टंट करेगा वो यहाँ से फिर से। वो नहीं हुआ। फिर से ट्राई करेगा अभी। क्या कर रहा है पता नहीं। वो फिर से ट्राई करेगा। वो अगली बार भी नहीं हुआ। फिर से ट्राई करेगा अभी। यहाँ से ट्राई करेगा, बहुत स्पीड में जाएगा यहाँ से। फिर से स्टार्ट करेगा वो, आगे जा रहा है यहाँ से। आगे जा रहा है यहाँ से, स्टंट करेगा वो। आगे चला गया यहाँ से। कौन ले लेगा वो? फिर से आएगा, आगे जाएगा यहाँ से। आगे स्टंट करेगा। पहुँचा पहुँचा पहुँचा, वो पहुँच नहीं सका। नीचे गिर गया वो। क्या हो रही है कार? हायाबुसा की चटनी निकल गई है अभी। बहुत स्पीड में जा रहा है। स्टंट किया वो, नीचे गिर गया। सामने लड़की आ गई, वो आगे जा नहीं रही है। ठीक से जा रही है आगे, बहुत स्पीड में। बहुत स्पीड में जा रहे हैं आगे। वो ये क्या आ गया भाई? सामने पुलिस आ गई, हमको पता ही नहीं था। निकलना पड़ेगा यहाँ से बहुत तेज। हमको घेर लेगा। बहुत तेज निकलना पड़ेगा यहाँ से। अभी बहुत तेज भाग रहे हैं हम। निकलो भाई निकलो, जिसका सवाल है। यहाँ पर मर जाओगे आप। तेज निकल जाओ यहाँ से। बहुत तेज जा रहा है, निकलो भाई यहाँ से। स्टंट कर रहे हो। जा रहा है बहुत तेज आगे। वो स्टंट किया वो अभी। सेज वो ख़त्म हो जाता है यहाँ से। यहाँ से क्या करने वाला है पता नहीं। आगे जा रहा है वो। सामने से पुलिस वाले आ रहे हैं वो पता है। वो फिर से उनको स्टंट करके दिखा रहा है पुलिस वालों को। बहुत तेज जा रहे हैं यहाँ से हम। यहाँ से स्टंट करने वाला है। क्या हुआ? वो स्टंट किया वो भाई। वो गिर गया वो गिर गया। क्या होगा भाई? अभी जाओ जल्दी, अभी जाना। आगे जा रहे हैं बहुत स्पीड से। अभी जा रहा है आगे वो जाएगा। जा रहा है बहुत स्पीड में। क्या करने वाला है पता नहीं। हम स्टंट किया अभी भी वो मर गया सब है। देखो जा रहा है बहुत तेज यहाँ से अभी। पता नहीं वो क्या करने वाला है अभी। वो गिर गया। ये क्या हो गया उसकी कार को यार? हायाबुसा वो गिर गई हायाबुसा भी। रेड धुआं निकल रहा है पीछे से टायरों में से। बहुत तेज जा रहा है। क्या करने वाला? ओ गया। ओ ये क्या हो गया उसको? नीचे गिरा दिया अभी। यहाँ से ओ बच गया। वो क्या कर रहे हैं यार ये अभी भी? ठीक से चलाना भाई, चेक का सवाल है। ये चलाओ भाई। वो अभी गिर जाता है यहाँ से। क्या कर रहा है? नाटक कर रहा है क्या? वो गया। अब तो गया, हो गया ना। इसकी हायाबुसा क्या हो गई पता नहीं इसके हायाबुसा को। इनसे जा रहा है अभी। वो भी बच गया। लड़का अब ख़त्म हो जाता है यहाँ से। बहुत स्पीड में जा रहा है यहाँ से। क्या करने? वो पहाड़ों में चढ़ गया। पहाड़ों में जा ये हो ये क्या हो गया उसकी? गाड़ी नीचे गिर गया वो अभी। जा रहा है आगे। यहाँ से स्टंट करेगा मुझे लगता है। तब तक स्टंट करने वाला है वो अभी। ये क्या आ गया भाई? ये क्या है यहाँ पर? पता ही नहीं हमको तो ये क्या है भाई। क्या हो रहा है यहाँ पर? बहुत तेज जा रहा है सामने से। निकल गया यहाँ से। इधर जाएगा शायद से। फिर से इस तरफ आ गया भाई। ये क्या कर रहा है? वो स्टंट अभी गिर जाता वो। क्या कर रहा है पता नहीं। उसकी मर्जी, वो क्या कर रहा है अभी। यहाँ से जा रहा है बहुत स्पीड में। क्या करने वाला है? वो गया। अब तो जाएगा वो। तो मर जाएगा साला। बहुत तेज में जाए। यहाँ से स्टन करेगा वो अभी। लगता है शायद से मुझे। हाँ, स्टन किया यहाँ से। वो गया। यहाँ से बहुत तेज जा रहा है वो अभी। पता नहीं क्या करेगा वो। स्टन कर रहा है यहाँ से वो भाई। बहुत तेज जा रहा है। ये क्या करके दिखा रहा है? वो स्टन करके दिखा रहा है वो लड़की को। गिर गया वो शायद से अभी। सामने वाला एंगल भी टूट गया। जा रहा है बहुत तेजी से अभी। क्या वो बच गया वो अभी? ये क्या कर रहा है? फिर से वही तरफ जा रहा है।
स्टन करके दिखा रहा है वो। लड़की को मार दिया उसने, शायद से मार दिया लड़की को। क्या कर रहा है? भागना